नमस्कार दोस्तों, आज एक नई जानकारी आपके साथ साझा करेंगे। खांसी और आंखों में जलन या पानी आना, कंजशन होना या स्टिफनेस होना, उसमें काम आने वाली टैबलेट है फ्लोरफास्ट एम। कैडिला मैन्युफैक्चरिंग करती है। एमआरपी की बात करें 116 रुपये इसकी एमआरपी होती है। दवाई का रिजल्ट बहुत ही अच्छा है। इसमें लोराटाडिन और अम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड आता है। अपने डॉक्टर फिजिशियन से कंसल्ट करें। आपको अगर दिक्कत हो खांसी की या आंखों में पानी आने की या एलर्जी की या कंजेशन की, ये बलगम को पतला करके जल्दी निकलने में राहत प्रदान करता है। जानकारी अच्छी लगे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। प्रेस द बेल आइकन फॉर न्यू इंफॉर्मेशन इन नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू।